नमस्कार, मेरा नाम सुधाकर द्विवेदी है। आपको मैं स्वागत करता हूँ। आज ये न्यू BS6 मॉडल है। आप स्प्लेंडर हीरो, आपको मालूम ही चल गया होगा कि हीरो की BS6 मॉडल है। इसमें एक्चुअल में ओनर को एक प्रॉब्लम आ रही है। ये अभी करीब आपकी गाड़ी चल चुकी है, करीब आप देख रहे होंगे 790 किलोमीटर। इनका कहना ये है कि ये करीब जब तक 500 किलोमीटर चल चुकी थी तो उसके बाद से क्या प्रॉब्लम आ रही है कि जब इन्होंने सर्विसिंग कराया है ना, तो जब ये लोड लेते हैं या किसी प्रकार का गियर लगाते हैं ना, तो उसमें थोड़ी थोड़ी हल्की हल्की प्रॉब्लम आती है। और प्रॉब्लम एक साथ ये भी है कि जब ये शुरुआत में ठंडी रहती है, स्टार्टिंग जब आप गाड़ी की करते हैं उस टाइम पे क्या होता है कि ये इतनी दिक्कत नहीं करती। जैसे ही 5 से 10 किलोमीटर चल जाता है उसके बाद इसमें हल्की हल्की सी प्रॉब्लम आने लगती है। क्या प्रॉब्लम आती है मैं आपको बताता हूँ कि जैसे ही चलाने लगते हैं खड़खड़ाहट की आने लगती, खासकर इस हेड साइड से यहाँ से प्रॉब्लम आने लगती। क्या प्रॉब्लम आ रही है आपको बता दीजिए एक बार। हेड से खटखटाहट की आवाज़ आ रही है जब आप पुल करते हैं गाड़ी को, स्टार्ट करते हैं जब 1-2 किलोमीटर चल जाती है। हाँ जी, इसके बाद खटखट की आवाज़ खट आती है। अभी आप एजेंसी में इसको जाके दिखाएंगे, हाँ, तब जाके ये कुछ अगर हो सकेगा तो फिर बताएंगे हाँ, आप। जो हाँ, आपने ये गाड़ी कितने में लगभग ली थी? 77,000। 77,000 में, कागज के पूरे सब कुछ हाँ, होने के बाद। तो अगर आपके गाड़ी में भी यही प्रॉब्लम आ रही है तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। बाकी गाड़ी अभी मैंने खुद जब मैंने चलाई तो ऐसी शुरुआत में प्रॉब्लम नहीं हुई थी, पर प्रॉब्लम यही होती है कि जब कुछ दूर चल जाए तो फिर उसके बाद खटखटाहट या ऐसी कुछ प्रॉब्लम आती है। ऐसा ही है ना? जी। तो अगर किसी में आती हो प्रॉब्लम तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये प्रॉब्लम इसमें होनी नहीं चाहिए, क्योंकि अभी मैं चला रहा हूँ तो अच्छी खासी चल रही है। मैं आपको दिखा दूँ, ये बिल्कुल न्यू गाड़ी है। एक चीज़ और बता दूं, जब भी आप गाड़ी चलाएं BS6 में, अगर ये आप गाड़ी स्टार्ट कर रहे हैं, जैसे स्टार्ट हो गई और अगर चेक इंजन लाइट आती है तो आप गाड़ी को ना चलाएं कभी भी। ये देखिए बिल्कुल अभी बिल्कुल स्मूथ है, कोई दिक्कत नहीं, अभी बिल्कुल स्मूथ है। जैसे ही आप कुछ दूर इसको चला लेते, थोड़ा थोड़ा आ रहा है। अभी देखिए बिल्कुल फुल है। थोड़ा दूर ये चलने के बाद जब गर्म हो जाती है तो जब लोड लेने की बारी आती है तो खटखटाहट की बात आ जाती है। फिर उसके बाद क्या होता है कि ये कंटिन्यूअस खटखटाहट करने लगती है। तो अगर आपके में कोई ऐसी प्रॉब्लम आती हो तो आप ज़रूर कमेंट करके बताएं, जिससे कंपनी को कम से कम ये मालूम चले कि शुरुआत में ये चीज़ों की प्रॉब्लम आ रही है। वैसे तो आनी नहीं चाहिए। मैं एक्चुअल में बाहर हूँ और बाहर ही ये मैं शूट कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे को अचानक से ही मिल गए, इसलिए मैं बता रहा हूँ। ये रीवा में गाड़ी ली गई है बद्रिका मोटर्स में। 500 किलोमीटर चलने के बाद अब ये ले जाके देखेंगे कि क्या कैसी प्रॉब्लम है। जैसा होगा तो मैं आपको अपडेट ज़रूर बताऊंगा। बस सिर्फ इतनी ही प्रॉब्लम है, बाकी गाड़ी सही चल रही है, सब कुछ सही चल रही है, कोई दिक्कत नहीं है। बस वही हेड से आवाज़ आती है कभी कभी, जी जी। और जब आवाज़ आती है तो कंटिन्यूस आती है कि थोड़ा टाइम लगता है। कंटिन्यूअस। कंटिन्यूस मतलब जी। बंद ही नहीं होती, वो लगातार आती हाँ, रहती है। रेस चलने के बाद। हाँ, तो अगर ऐसी आपको दिक्कत हो तो प्लीज़ बताइएगा। वैसे आनी नहीं चाहिए। आप इतना महंगी मतलब कोई भी गाड़ी हो, शुरुआत में प्रॉब्लम आनी नहीं चाहिए। और देखिए अगर ये बन जाएगी तो मैं आपको अपडेट दूंगा। बाकी आपका वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।